नाज़रीन, सारी दुनिया इस नौजवान से पूछ रही है, इस शख्स से पूछ रही है कि तेरा और अल्लाह के दरमियान क्या मामला है। नाज़रीन, बड़ा ही प्यारा वाक़या है कि ये शख्स जिसका नाम आमिर अल महदी मंसूर अल क़ज़्ज़ाफ़ी एयरपोर्ट पर आता है हज की फ़्लाइट लेने के लिए लीबिया से जद्दा। जैसे ही नाज़रीन ये इमिग्रेशन के सामने पेश आता है तो इमिग्रेशन में सिक्योरिटी मैटर आ जाता है इसके पासपोर्ट में। उन्हें कहा तेरा कुछ सिक्योरिटी मैटर है, इसलिए तुम ज़रा सब्र करो। इतने में उसके सारे ग्रुप के लोग जहाज़ में चले गए, फ़्लाइट का टाइम भी हो गया और इतने में इसकी अभी तक इमिग्रेशन क्लियर नहीं हुई थी। कुछ देर और लगा, इमिग्रेशन तो क्लियर होगी, लेकिन अब पता चला कि जहाज़ के दरवाजे बंद हो चुके हैं। जहाज़ अब टेक ऑफ करने के लिए तैयार है। नीचे से पैगाम भेजा गया कंट्रोल रूम से, पायलट से कहा गया कि एक पैसेंजर रह गया है, उससे भी ले जाइए। पायलट ने कहा सॉरी, दरवाजे बंद हो चुके हैं, अब हम नहीं लेके जा सकते। जहाज़ टेक ऑफ कर गया। अब जो सिक्योरिटी पर्सनल है, इमिग्रेशन वाला, वो आमिर अल महदी मंसूर अल क़ज़्ज़ाफ़ी से कहता है कि बहुत माजरत के साथ लगता है कि आपकी किस्मत में हज नहीं है। अब ये शख्स क्या जवाब देता है, नहीं, मुझे अल्लाह से पूरी उम्मीद है, मेरी किस्मत में हज है, मैं यही जाऊंगा। सिक्योरिटी पर्सन कहता है अब चले जाओ घर, फ्लाइट तुम्हारी मिस हो चुकी है, तुम्हारी और बुकिंग है नहीं है, बेहतर है तुम घर चले जाओ। उसने कहा नहीं, मैं जब तक हज के लिए नहीं जाऊंगा मैं यहीं खड़ा रहूंगा। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, ये तकरार अभी चल रही है दोनों में और वो नौमीद नहीं हुआ, जबकि सिक्योरिटी पर्सन नौमीद हो चुका है कि इस बंदे का हज रह गया है। थोड़ी देर के बाद एयरपोर्ट पे इतला आती है कि जहाज़ में फ़नी ख़राबी हो गई है। अब जहाज़ वापस इसी एयरपोर्ट पर लैंड कर रहा है कुछ रिपेयरिंग के लिए। अब नाज़रीन, वो जहाज़ लैंड करता है और लैंड करने के बाद कुछ देर खड़ा रहता है। यही सिक्योरिटी पर्सनल दोबारा पायलट को पैगाम भिजवाता है कि अब तो तुम वापस आ गए हो, ये शख्स जो इंतज़ार कर रहा है अभी तक मौजूद है, इसको ले लो। पायलट कहता है नहीं, मैं नहीं लेके जा सकता, जहाज़ के दरवाजे बंद हैं, इंजन ऑन है, मैं जहाज़ का दरवाजे नहीं खोलूँगा, सिर्फ सिक्योरिटी चेक के लिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा क़याम कर रहा हूँ। इतने में थोड़ी देर के बाद जहाज़ फिर टेक ऑफ कर जाता है और ये शख्स यहीं खड़ा है। सिक्योरिटी पर्सन से कहता है देखो तुम्हारा दूसरा चांस भी मिस हो गया, अब तुम घर चले जाओ। ये देखो बड़ी अजीब बात हुई है, बड़ा गैर मामूली वाक़या हुआ है, लेकिन जहाज़ वापस आके भी दोबारा चला गया है। तो ये शख्स कहता है कि नहीं, मैं इंतज़ार करूँगा, जब तक मैं हज के लिए चला ना जाऊँ मैं यहीं खड़ा रहूँगा। नाज़रीन, अल्लाह का करना क्या होता है कि फिर इतला आती है कि